in central China. তো সব কাজ হয়ে গেছে? তো বসে আছিস? হবে তো আমি নেতা না তো হয়ে গেছে, সব কাজ হয়ে গেছে। ছোট নিয়ে Eternity later. अब तेरा क्या होगा कलिया? अरे पन्ना বুঝলি রাজু, চায়নার লোকেরা এত বিচি বিচি খাবার খায় না, কোথায় কুকুর, সাপ, ব্যাং, টিকটিকি, বাদুর সব খায়। সত্যিকারের? হ্যাঁ। দীঘার আরো কাছে সুপার সাইক্লোন উম্পু বিকেল থেকে সন্ধ্যের মধ্যে আছড়ে পড়বে।
কলকাতা সহ 7 জেলাকে লন্ডভন্ড করতে পারে ঘূর্ণিঝড়। সবচেয়ে বেশি ক্ষতিগ্রস্ত হতে পারে 2 24 পরগনা। এটা কি ঝড়? হ্যাঁ प्रसन्न करके आज तक देवराज का आह्वान बहुतों ने किया, किंतु रुष्ट कर मेरा आह्वान करने वाले उद्दंड हार गए तुम, मान लूं कैसे लाइफ की बड़ी लड़ाई में, छोड़ गए किरदार वो सारे अपनी ही परछाई में। नाम लिया जाएगा तेरा कुछ ऐसी अनहोनी में, अरे कल ही तो देखा था तुमको शॉट लगाते धोनी में। हल्की सी मुस्कान लिए हर दर्द को तौला करते थे, कहां गए जो कहते थे कि चेहरे बोला करते थे। और खुद से अपने हाथ किसी के जब भी छूटा करते हैं, आसमान के बड़े सितारे यूं ही टूटा करते हैं, यूं ही टूटा करते हैं। रुको जरा, सबर करो। ऊपर से लेके नीचे के बंडलों में बिकते हो तुम। साले मिठाई की दुकान पे लेके जाओ, 200 में बिक जाए। पापा, ओ पापा। क्या बे? पापा मुझे टिकटॉक के लिए नया फोन चाहिए। पापा दिलवा दो ना, मैं घर छोड़ के चला जाऊंगा। निकल लो पहली फुर्सत में इतनी खुशी देखने के लिए थैंक यू। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस वीडियो को भाई बंधु या दोस्त सबको शेयर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।